किसान की झोपड़ी की छत पर एक कबूतरनी ने घोंसला बनाया था। हर सुबह वो अपने छोटे बच्चों को दाना खिलाती और चहचहाती रहती। धीरे धीरे वो बच्चे उड़ना सीखने लगे। कबूतर माँ खुश थी, उसकी दुनिया बस वही थे। लेकिन एक दिन जब वो दाना ढूंढने गई, लौटी तो देखा घोंसले में सिर्फ एक बच्चा था, बाकी दोनों गायब थे। वो बेचैनी से इधर उधर उड़ने लगी, हर डाल हर कोना तलाशा, पर बस हवा में बच्चों की हल्की सी आवाज सुनाई दी, जैसे कोई कह रहा हो माँ। कबूतर माँ छत पर बैठी देर तक आसमान देखती रही, आंखों में आंसू ली। शायद मेरे बच्चे अब उसी आसमान में कहीं उड़ रहे हैं। क्या वो अपने बच्चों को कभी ढूंढ पाएगी? जानने के लिए लाइक करें और सब्सक्राइब करें।